सर्दी खांसी और जुकाम के लिए घरेलू नुस्खे। नंबर 1, जितना हो सके गर्म पानी पिएं। नंबर 2, हल्दी वाला दूध रोज पिएं। नंबर 3, गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करें। नंबर 4, अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। नंबर 5, लहसुन को घी में भून लें और गर्म गर्म ही खा लें। नंबर 6, सुनने में अटपटा लग सकता है लेकिन खांसी जुकाम में गाजर का जूस काफी फायदेमंद होता है। ऐसी और जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।